आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ओबीएस के कुछ ऐसे सेटिंग्स जिन्हें आप आसान तरीके से यूज करके अपना वीडियोस को शूट कर सकते हैं। तो पहला सेटिंग्स दोस्तों ये है कि आप जब ओबीएस को ओपन करते हैं तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन आता है रिकॉर्डिंग को लेकर के, और यहाँ पर एक MIC AUX का ऑप्शन आता है। इसमें होता क्या है कि जब भी हम रिकॉर्डिंग करते हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग या फिर वीडियोस को शूट करते हैं, तो वहाँ पर होता क्या है कि हमारा वॉइस को लेकर के बहुत सारा प्रॉब्लम होता है। कभी नॉइस होता है, कभी बैकग्राउंड को लेकर के प्रॉब्लम होती है, कभी वहाँ पर आवाज़ को कम लेकर के प्रॉब्लम होती है। तो इसी प्रॉब्लम को हम सॉल्व करने वाले हैं इस वीडियो में। आपको सबसे पहले सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा, छोटा सा सेटिंग्स है, आप उसे जान लेते हैं। तो आप अपने लैपटॉप में कोई भी वायरलेस माइक हो या फिर बोया का माइक हो, कोई भी माइक हो, आप अटैच करके वीडियो शूट कर सकते हैं आसान तरीके से। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ओबीएस की सेटिंग्स पे आना है, और यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर ना जा करके आपको यहाँ पर एक MIC AUX का ऑप्शन आ रहा होगा। तो आपको यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक फिल्टर का ऑप्शन दिखेगा, तो इस पर क्लिक कर लेना है। जिसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार का ऑप्शन नहीं दिख रहा होगा, लेकिन मैंने यहाँ पर प्लस वाला आइकन पर क्लिक करके इसे अटैच कर लिया है। हालांकि आप में दिख नहीं रहा होगा, तो आपको इसको कैंसिल कर लेना है। कैसे करना है, फिर से आइए यहाँ पर, फिर से सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, और उसके बाद यहाँ पर आपको एडवांस ऑडियो प्रॉपर्टीज पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर शो कर देगा कि आपका इस समय माइक किस प्रकार से लगा है, और कौन कौन माइक जो आपको वायरलेस माइक हो या फिर कोई भी माइक हो आपको अटैच है लैपटॉप से, तो यहाँ पर शो कर देगा। तो फिलहाल अभी डेस्कटॉप ऑडियो एक्टिव दिखा रहा है, डेस्कटॉप 2 भी ऑडियो एक्टिव दिखा रहा है, सोशल सोर्स भी आपको दिखा रहा है एक्टिव, प्लस आपका MIC ओर्स भी आपको दिखा रहा है। ठीक है, तो आपको यहाँ पर सारा ऑप्शन दिखा रहा है, तो इसको कैंसिल कर लेना है। इससे पता चल गया कि हमारा माइक जो है लैपटॉप से अटैच हो चुका है। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि जब भी हम कुछ इस प्रकार का यहाँ पर ऑप्शन क्लिक करते हैं, तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन पर क्लिक करेंगे थर्ड वाले पर, तो यहाँ पर आपको प्रॉपर्टीज का ऑप्शन आएगा, तो उस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले मेन सेटिंग्स यहीं पर है, तो डिवाइस शो करना है। यानी कि दोस्तों जब आप इसको ऑप्शन को ओपन करेंगे तो आपको फिलहाल यहाँ पर दिखाएगा 3 ऑप्शन। तो यहाँ पर आपका ऑलरेडी डिफॉल्ट पे होगा। जब आप इसको माइक को अटैच करेंगे तो उस समय आपको यहाँ पर दिखाएगा ये वाला ऑप्शन। हालांकि इसमें माइक जो मैंने अपने लैपटॉप में अटैच किया है, तो ये इस समय माइक शो कर रहा है। अब आप अटैच करेंगे तभी ये शो करेगा, अगर अटैच नहीं किए हैं तो आपको एप्पल बाय डिफॉल्ट पे ही आपको रहेगा। तो आपको माइक्रो एरी रियल टेक ऑडियो पर क्लिक करना है, और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको छोड़ देना है। उसके बाद कुछ देर के बाद यहाँ पर ये ऑप्शन आएगा, तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपको माइक्रोफोन USB ऑडियो का ऑप्शन आएगा। इस पर क्लिक करके और यहाँ पर आपको ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपका माइक जो है काम करना स्टार्ट हो जाएगा, और आपकी ऑडियो रिकॉर्डिंग जो है आपकी एकदम क्लियर आएगी। और कोई भी माइक हो, वायरलेस माइक हो, बोया माइक हो, कोई माइक अटैच करेंगे तो अपना आसान से रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। यही प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों को होता है। हालांकि ये YouTube पर कोई नहीं बताया होगा, मैं पहली बार बताया हूँ। तो और भी ऐसी जानकारी के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब फॉलो जरूर से कर लें। ठीक है, और भी ऐसी वीडियोस के लिए अगर आपको और भी कुछ डाउट हो ओबीएस को लेकर के, तो आप हमें कमेंट में ही चेक कर सकते हैं। आपके लिए अवेलेबल है इस चैनल के लिए सभी चीज, आपको डाउट क्लियर करने के लिए। ठीक है दोस्तों, अगर मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक्स फॉर वॉचिंग।